अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल-इरशाद हर्बल ट्रीटमेंट की तरफ से आपका खुशामदीद करता हूँ। डॉक्टर इजहारुल हसन आपकी खिदमत में एक छोटा सा नुस्खा पेश कर रहा हूँ। आजकल ये तकलीफ़ हर किसी को होती है, नज़ले खांसी की। हर घर में मौजूद है नज़ले खांसी का मर्ज़, और इसकी जो दवाइयाँ हैं इसके चंद जुज़ हैं जो आसानी से घर पे भी रहते हैं ये चीज़, और आसानी से मुहैया भी हो जाती है। इसको इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह आपकी सर्दी खांसी दूर हो जाएगी। नंबर 1, मेथी 10 ग्राम, अलसी 10 ग्राम, अजवाइन 10 ग्राम, मुनक्का 3 अदद। इन चारों अज्जा को एक आधे गिलास पानी में उबालें। 2-3 मिनट उबाल के छानने के बाद सुबह खाली पेट 1 घूंट पिएं। शाम में इस्तेमाल ताज़ा पकाएं दोबारा, फिर रात को सोते वक्त। इसी तरह से इसको चंद हफ्ते इस्तेमाल करने से आपकी खांसी दूर हो जाएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, और मेरे मोबाइल अगर और मज़ीद मालूमात करनी हो तो आपको मेरा मोबाइल नंबर स्क्रीन पे मौजूद होगा और मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम।